तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी आप कैसे मल्टीमीटर को यूज़ कर सकते हो। तो ये एक चीप प्राइस का मेरे पास था और ये मैं थोड़ा बजट के लिए हूँ। तो ये तो दोनों के काम सेम है, बट ये एक अच्छे क्वालिटी का है और ये ख़राब इतना अच्छा नहीं है। तो आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर है एसी और एसी के डीसी का वोल्टेज, यहाँ पर भी डीसी वोल्टेज है। थोड़ा मैं जूम कर लेती हूँ। और यहाँ पर है एसी वोल्टेज, तो यहाँ पर भी एसी वोल्टेज है। और यहाँ पर है जैसे कि रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए, फिर बजर और डायोड चेक करने के, इस तरह भी बहुत का फीचर सेम है। इसमें 10 एम्पियर करंट मेजर हो सकता है, इसमें भी 10 एम्पियर। तो मैं आपको मतलब कि बीट बाय बीट आपको समझेगा। तो और इसमें एक अच्छे फीचर है। तो आप देख सकते हैं इसमें एक होल की है। तो मैं आपको बताऊंगी तो होल की किस काम में आ रहा है। तो मैं आज इसको नहीं दिखाऊंगा, मतलब कि ये मेरा ख़राब हो गया। तो आज मैं उसका दिखाऊंगी चेक कैसे उसको यूज़ कर सकते हो। तो ये है उसका कनेक्टर। तो पहले मैं उसको कनेक्ट कर लेती हूँ। और सॉरी, तो मैं कॉमन वायर को कॉमन पिन में कनेक्ट कर लेती हूँ और ये पॉजिटिव पिन को पॉजिटिव पे कनेक्ट कर लेती हूँ। तो पहले हम चेक करते हैं एसी वोल्टेज को। तो पहले ये आपको 600 में कर लेना चाहिए। तो ये देख सकते हैं मेरे पास एसी वोल्टेज है, सप्लाई वोल्टेज। तो पहले हम उसको मेजर करेंगे। देख सकते हैं, तो देख सकते हैं वो होल का ऑप्शन अभी था, मैं इसको होल्ड कर लेती हूँ। तो देख सकते हो आप, अभी मैं इसको ऑफ किया, निकल गया, तभी होल्ड किया। देख सकते हैं 232 है सप्लाई वोल्टेज। जिससे मैं इसको ऑफ की लेती हूँ तो वो 0 हो चुकी है। तो उसका एक बड़ी अच्छी फीचर है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे डीसी वोल्टेज मेजर करने के लिए। तो मैं ये मेरे पास कुछ लिथियम आयन सेल बैटरी थे। तो अभी मैं इसको मेज़र करूँगी। आप देख सकते हैं इसको पहले मैं 20 में मेज़र कर लेती हूँ। तो नेगेटिव साइन, नेगेटिव को और पॉजिटिव को कनेक्ट कर लेती हूँ। देख सकते हो अभी मैं हेल को होल्ड करूँगी। हम देख सकते हैं 3.8 वोल्ट को दिखाई दे रहा है। तो नेक्स्ट मैं करूँगी कुछ रेजिस्टेंस का। तो मेरे पास देख सकते हैं 2 रेजिस्टेंस है। ये है कुछ 68 ओम का और ये 10 के ओम का रेजिस्टेंस। तो मैं दोनों भी ही चेक करूँगी रेजिस्टेंस। तो देख सकते हैं ये है मेरे पास रेजिस्टेंस। तो मैं पहले उसको 20 में कर लेती हूँ और चेक करूँगी। तो देख सकते हो आप 9.19 समथिंग आ रहा है। और एक रेजिस्टेंस भी चेक करूँगी जो ये है, आई थिंक 68 के है। तो अभी मैं उसको भी हमको दिखा देती हूँ। तो ये मेरे पास और एक रेजिस्टेंस है, उसका भी मैं चेक करके आपको दिखाऊंगी। तो उसको 200 के कर लेते हैं और एक साइड देख सकते हैं उसके वैल्यू हमको 49 हो रहा है वोल्टेज। तो ठीक ठाक ही वोल्टेज ठीक ठाक काम करते हैं। तो यही आज का वीडियो इतना ही था। तो अब मेरे वीडियो कितने अच्छे लगे मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। और भूल गया था, इसमें कंटिन्यूटी में है चेक करने के लिए। और यहाँ पर डायोड है। तो अभी तो मेरे पास डायोड चेक करने के लिए नहीं है। और ये करंट मेजर करने के लिए मेरे पास भी नहीं है। तो इसमें यहाँ पर आपको जो ट्रांजिस्टर होगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करने के बाद एक साउंड आ जाएगा। उसका कोड HFE
यहाँ पर, तो कुछ शो नहीं हो रहा है। तो आज की इतनी वीडियो। तो आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।